दोस्तों आइए इस वाले गेम को खेलते हैं। इस गेम में आपको एक एक करके कार्टून को हटाना होता है। आप जिस भी कार्टून को हटाएंगे उसमें से एक आदमी निकलेगा और उस आदमी के पास जो भी गिफ्ट रहेगा वो आपको दे दिए जाएंगे। और यदि उस आदमी के पास केक रहेगा तो आपको केक लगा दिया जाएगा। यहाँ सभी फैमिली के लोग आपस में ट्राई कर रहे होते हैं। अभी तक तो कोई भी अच्छा गिफ्ट नहीं जीत पाया, बट अब लास्ट में इस दीदी की बारी आती है तो चलिए देखते हैं इसे क्या मिलता है। लेकिन उसे देखने से पहले अगर आप लोग भी इन पैसों से ज्यादा अपनी माँ से प्यार करते हो तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि माँ के प्यार के सामने इन पैसों की क्या ही कीमत होती है यार। और कमेंट में अपने देश का नाम जरूर बताना। तो लास्ट में ये लड़की अच्छा गिफ्ट जीत जाती है।